नमस्कार साथियों। राजस्थान में 2 दिन की खतरनाक बारिश के बाद राजस्थान में बारां, झालावाड़ व भीलवाड़ा, उदयपुर में भयंकर सैलाब मचा हुआ है। वहां पर अन्य लोग फंसे हुए हैं, जिनको हेलीकॉप्टर की मदद से एनडीआरएफ व आर्मी की सेना ने रेस्क्यू किया है। दोस्तों, वहीं कोटा बैराज में कोटा के बांध के गेट खोले जाने पर भयंकर पानी निचली बस्तियों व ऊपरी बस्तियों में भी खतरा बढ़ चुका है। कोटा में भयंकर बारिश हुई है। दोस्तों, वहीं धौलपुर में चंबल नदी उफान पर आने के कारण वहां के लोग सुरक्षित स्थानों पर पलायन कर रहे हैं। दोस्तों, वहीं उदयपुर की बात करें तो सड़क के सहारे एक डिब्बा रखा हुआ था जो पानी में बह चुका है। दोस्तों, हम राजस्थान में और बात करते हैं तो राजस्थान में जो चित्तौड़गढ़ में राणा सागर बांध है, उसके 16 गेट खोले जा चुके हैं। वहीं चौथ का बरवाड़ा, सवाई माधोपुर में भयंकर बारिश देखने को मिली।